लगातार भारी बारिश के कारण उत्तरी सिक्किम में कई स्थानों पर भूस्खलन से क्षेत्र में सड़क संचार प्रणाली बाधित हो गई है। चुंगथांग लाचेन और चुंगथांग लाचुंग मार्गों पर कई स्थानों पर भूस्खलन के कारण पर्यटन क्षेत्र से संपर्क टूट गया है। जिला प्रशासन और स्थानीय पुलिस सूत्रों के अनुसार लाचेन में करीब 600 पर्यटक और 100 से अधिक वाहन फंसे हुए हैं। वहीं लाचुंग में करीब 800 पर्यटक और 150 वाहन फंसे हुए हैं। चुंगथांग में शरण लेने वाले पर्यटकों को प्रशासन की मदद से पहले ही गैंगटॉक वापस लाया जा चुका है। प्रशासन ने बताया कि मलबा हटाने और सड़कें खोलने में कुछ दिन लगेंगे। आपातकालीन स्थिति को देखते हुए स्थानीय पुलिस और प्रशासन ने होटल मालिकों और पर्यटकों से अनुरोध किया है कि वे फिलहाल यहीं रहे और अनावश्यक रूप से बाहर न निकले। इसके अलावा बचाव और सड़क मरम्मत का काम भी तेजी से चल रहा है ताकि स्थिति को जल्द सामान्य किया जा सके। राज्य प्रशासन ने भी पर्यटकों को सहयोग का आश्वासन दिया है। ब्यूरो रिपोर्ट PBTV न्यूज़।